होप यू ऑल आर गुड। और सबसे पहले तो बताएंगे हाउ इज़ माई न्यू हेयर स्टाइल। मैंने ना आज हम आए हुए हैं, जैसे मैंने आप लोगों से वादा किया था कि वादा नहीं किया था, बताया था। अच्छा सब छोड़े, वो देखें पहले कितना प्यारा पपी नहीं है, डॉगी है। तो मैंने आप सबको कहा था कि हमारे घर के बाहर बिल्कुल 5 मिनट की वॉक पे एक पॉन्ड है, तो हम वहाँ पे चलेंगे। तो आज हम वहाँ पे आए हैं। आज थोड़ी सी ठंड ज़्यादा है, आज है -6 या 7 है। और लेकिन ना अच्छा है, काबिले बर्दाश्त है। तो हमने कहा आज हम वहाँ चलते हैं। रात से स्नो बहुत पड़ रही थी, तो इसलिए हर तरफ जो है वो स्नो हुई हुई है। अभी भी ना बहुत हल्की हल्की छोटे छोटे जो है वो बारीक बारीक स्नो पड़ी है, जो कि वीडियो में नज़र नहीं आएगी। तो आइए पॉन्ड को देखते हैं, एक दफ़ा इसका भी चक्कर लगा के आते हैं। अच्छा जी, तो ये है एक पॉन्ड, बट ये फ्रोज़न पॉन्ड है क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा है। तो ये सारा का सारा जो है वो भी जमा हुआ है। इसके साइड पे एक वॉकिंग ट्रैक है, ये वाला। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग आते हैं वॉक करने और जॉगिंग वगैरह करने, बहुत ही ज़्यादा, मतलब हर वक्त कोई ना कोई आ रहा है। तभी भी आपने देखा था कि वो एक लड़की अपने डॉगी को लेके आई हुई थी। तो इधर मतलब हर कोई आता है। इस पॉन्ड के अंदर फ़िशेज़ भी हैं, लेकिन उन्होंने ख़ास साइड पे लिख के लगाया हुआ है कि फ़िशेज़ वगैरह को आप लोग पकड़ नहीं सकते, और ना ही अपने एक्वेरियम की फ़िश ला के आप इसके अंदर छोड़ सकते हो। तो ये एक बहुत खूबसूरत है और ये बहुत प्यारा व्यू है। मैं आपको दिखाती हूँ अभी। ये घर देखें ज़रा, कितने खूबसूरत घर हैं। ये घरों की बैक साइड है, मतलब आप इनका ये देखें, व्यू देखें। ये घर है और ये सामने बिल्कुल पॉन्ड है। ये इतना प्यारा लगता है। और ये वॉकिंग ट्रैक है। ये घर इतने प्यारे बने हुए हैं और इतना अच्छा इनका व्यू होगा ना। लेकिन ये घर बहुत महंगे होंगे, बहुत ही ज़्यादा। लेकिन इंशाल्लाह ऐसी जगह पे घर ज़रूर लूँगी, एक दिन लेंगे ना। हाँ इंशाल्लाह। ये देखिए बहुत प्यारे घर बने हुए हैं। इनका फ्रंट जो दूसरी साइड पे है, इनकी बैक साइड है, और बैक साइड भी बहुत अच्छी है। इनका व्यू कितना मज़े का है, ओहो हो ज़बरदस्त। नेक्स्ट 2-3 दिन आ रहे हैं, 2-3 दिन नहीं बल्कि नेक्स्ट वीक जो है पूरा, तो उसमें आएगा स्नो स्टॉर्म। टेम्परेचर बहुत कम होना है, तकरीबन -35 या 40 तक चला जाएगा। तो तब पता नहीं कैसे वीडियो बनेगी, लेकिन हम कोशिश ज़रूर करेंगे। लेकिन अच्छा मौसम होगा उसके बाद से। पहले तो 2 महीने बहुत सुकून से गुजरे हैं, मतलब पॉजिटिव टेम्परेचर था और अच्छा गुजर गया। लेकिन जो अब वीक आ रहा है, कल से जो है बहुत ज़्यादा ठंड पड़ने वाली है। लेकिन अच्छा है, एक दफ़ा अब तक जो सही वाली हुई है ना। ओ रुके, मैं आपको एक डॉगी दिखाती हूँ। ये हमारी तरफ देख के बोल रहा है। अच्छा, तो हम बात करते हैं स्नोस्टॉर्म की। तो वो आने वाला है। और वैसे भी ना इस वीडियो में थोड़ा कम बोल रही हूँ, इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ना सब मुझे कहते हैं कि तुम अपनी वीडियोस में बोलती बहुत हो, थोड़ा कम बोला करो, ये वो वगैरह वगैरह। तो जाहिर सी बात है, अब आप लोगों की ओपिनियन को मैंने थोड़ी इंपॉर्टेंस तो देनी है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा कम बोल रही हूँ। और वैसे भी मैं बहुत कुछ बोल चुकी हूँ पहली वीडियोस में। तो आज बस आप व्यू जो है वो यहाँ का चेक करें, बहुत खूबसूरत है, बहुत। शायद मैं कल का व्लॉग बनाऊं। हम लोगों को एक सर्टिफिकेट नहीं, लाइसेंस चाहिए था, वो हमने अप्लाई किया हुआ था, तो वो मिलेगा कल। तो हम शायद कल जाएं। और हाँ, आज मंडे है, लेकिन आज यहाँ पे छुट्टी है। कैसे
क्योंकि ना 14 नवंबर के बाद, वैलेंटाइंस डे के बाद यहाँ पे जो है लॉन्ग वीकेंड आता है। तो इस वीकेंड में ना फ्राइडे, सैटरडे, संडे, मंडे ऑफ। तो फ्राइडे को भी छुट्टी थी, सैटरडे संडे वैसे ही ऑफ होता है, और आज मंडे था, आज भी ऑफ था, इवन रजिस्ट्री वगैरह सब कुछ बंद था। तो इसलिए हम आज नहीं गए, तो इंशाल्लाह कल जाएंगे। और मैं शायद वहाँ का भी आप लोगों को व्लॉग दिखाऊँ अगर मौसम ठीक हुआ। वैसे तो कल बहुत ज़्यादा ठंड होगी, अगर मैं बना सकी तो लाजमी बनाऊँगी और आप लोगों को दिखाऊँगी। और इसके अलावा मैंने आप लोगों को कहा था कि इमिग्रेशन के जो सारे पॉइंट्स हैं कि कैसे करनी है और क्या कुछ है, वो इंशाल्लाह इससे नेक्स्ट व्लॉग वही होगा। मैं ज़रूर बताऊँगी सारा कुछ, और लाजमी देखिएगा, ठीक है। तब तक ज़रा ये देखें, हो ठंड थोड़ी सी ज़्यादा है, हाथ जम गए हैं, मुंह भी जम गया, ऐसे लग रहा बोला नहीं जाएगा। वो मूवीज खड़े हैं अपने वीडियोस बना रहे हैं। ये यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस लिखी हुई हैं, और ये ना सेंटर में पौंड है, और ये देखें इसके चारों तरफ जो है वो घर बने हुए हैं। उस साइड पे भी सारे घर हैं, और सामने भी जो है वो उन्होंने बहुत अच्छा बनाया हुआ है, झूले शूले से हैं वहाँ पे ना, झूले वगैरह। और इस तरफ भी सारे घर हैं। जैसे और भी लोग हैं यहाँ पे वो भी घूम रहे हैं इतनी ठंड में, वो भी है कोई। हाँ यहाँ के लोग इतने अच्छे हैं, मतलब हम पास से गुजरते हैं वैसे हाय हाउ आर यू ऐसे करके पूछते हैं ना, इतना अच्छा लगता है। मतलब अगर हम पाकिस्तान में हो तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसे पूछता होगा आपको, आप जा रहे हैं और पीछे से कहें हाँ जी क्या हाल है ये वो। लेकिन यहाँ पे ना कोई भी गुजर रहा हो, वो साथ गुजरते हुए एक स्माइल देगा और कहेगा हाय हाउ आर यू, हाल चाल पूछेंगे। तो मतलब एक ना बहुत अच्छी चीज़ है जो कि हर जगह होनी चाहिए, जो कि पाकिस्तान में भी होनी चाहिए, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं है। वहाँ पे तो लड़ाइयाँ झगड़े कितने ज़्यादा हैं। खैर मैं बुराई नहीं करी, मैं तो खुद वहाँ से आई हूँ। अच्छा मुझे खुद बहुत पसंद है। अल्लाह सामने फिर एक डॉग आ गए। यहाँ पे पेट डॉग्स इतने ज़्यादा हैं, और वहाँ पे देख के बोलते पता नहीं क्यों है, ये नहीं समझ आती। हाँ ठंड में जो हमने जैकेट्स पहनी हुई है इनका बहुत फ़ायदा है। मतलब हमें बिल्कुल पता नहीं चल रहा कि हमने यहाँ पे ठंड भी है। नीचे एक आप थर्मल पहन लें और ऊपर ये जैकेट पहन लें, और आपने शूज़ तो पहने ही होंगे, तो ना आपको इतना ज़्यादा पता नहीं चलता। अब जैसे हमने पहनी हुई है बॉडी पे बिल्कुल भी ठंड नहीं लग रही। और मतलब ये जो हमारी जैकेट्स हैं बहुत अच्छी हैं। इनके अंदर टेम्परेचर, मतलब आप यहाँ पे जब भी कोई चीज़ लेते हैं ना उसके ऊपर टेम्परेचर लिखा हुआ होता है कि ये कितने टेम्परेचर तक ये चीज़ जो है वो बियर कर सकती है। तो ये जैकेट जो है इनके ऊपर था ऑलमोस्ट -35 या 40 तक जो है वो टेम्परेचर जो है वो कर सकती हैं बियर। तो आज टेम्परेचर कितना है, -6 या 7 है शायद, तो ज़्यादा से ज़्यादा -8 होगा। तो ये हमें बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा कि हम किसी ठंड में आए हुए हैं। और ये वो हाँ जो फेस पे लग रही है, फेस पे और हैंड्स पे, क्योंकि ग्लव्स जो हैं वो हमारे पास अभी नहीं हैं।
हमने लिए थे ग्लव्स, हमने लिए बट वो हमें ठीक नहीं मिले, मतलब उसके अंदर भी ठंड लगती थी, तो हमने ना वो वापस करवा दिए। उसके बाद से हम बस अच्छे ग्लव्स ढूंढ ही रहे हैं, हमें कोई मिले नहीं है अभी तक अच्छे ना। तो जैसे ही मिलेंगे इंशाल्लाह तो थोड़ा बेहतर हो जाएगा, क्योंकि हाथों पे लगती है, बाकी तो बिल्कुल पता नहीं चलता, ना पाँव पे पता चल रहा है ना ही बॉडी पे पता चल रहा है। ये जो है यहाँ पिंग वगैरह लगी हुई है और बच्चों के थोड़े से झूले हैं और बेंचेस पड़े हुए हैं। और ये वाला एरिया ना ये बहुत अच्छे तरीके से बना हुआ है, मतलब नीचे ना बहुत खूबसूरत बना हुआ है, लेकिन अभी वो नज़र नहीं आएगा क्योंकि स्नो पड़ी हुई है। जाने लगे हैं अपने घर की तरफ। तो जितना घूम लिया, ठंड बहुत ज़्यादा है, मैंने बताया हमारे हाथों पे लग रही है, लेकिन इतना ज़्यादा भी नहीं लग रहा, हो सकता मतलब बर्दाश्त के काबिल है। और तो अब हम जाने लगे हैं घर, तो आगे चलते हैं। वो लोग अभी भी अपने डॉगी को ला रहे हैं घुमाने के लिए। अपने करते हैं व्लॉग का एंड। इंशाल्लाह आप लोगों से मुलाकात होगी नेक्स्ट व्लॉग में। और प्लीज़ आप लोग जो हैं अगर आपको पसंद आए तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थोड़ा अच्छा लगता है, खुशी होती है देख के कि सब्सक्राइबर इंक्रीज़ हो रहे हैं और ये वो। तो और प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा कि मैं कैसे अपने व्लॉग्स को बेहतर कर सकती हूँ। और थैंक यू सो मच, बाय बाय।